मुझे ना बहुत टाइम से सर्दी और खांसी की प्रॉब्लम हो रही थी, जिससे मुझे कफ जमा हो जाता था, तो मुझे सांस लेने में बहुत तकलीफ होती थी। मैंने उसका बहुत ट्रीटमेंट करवाया, एडमिट भी हुई, लेकिन 2 साल से कोई भी रिलीफ नहीं मिल रहा था। और सिर्फ 15 दिन की दवाई से ही मुझे इतना आराम मिला है कि मैं बहुत अच्छा फील कर रही हूँ। एकदम मेडिकल जैसा हो गया है अभी तो। बहुत धन्यवाद चिराग डॉक्टर, जिससे मुझे आपकी दवाई से बहुत आराम मिला है। थैंक यू डिवाइन आयुर्वेदा।